XP95 दबा करके आप सोच रहे हैं कि आपकी बाइक इथेनॉल से सेफ है, तो आप बहुत बड़े कंफ्यूजन में। हेलो पार्ट 29 ऑफ रियलिटी चेक सीरीज, यहाँ बाइक आपकी होगी, सच्चाई हम बताएं। सबसे पहले ये समझना जरूरी है कि XP95 पेट्रोल में 95 का मतलब 95% प्योर पेट्रोल नहीं होता। ये नंबर फ्यूल की ऑक्टेन रेटिंग होती है, जो कि ये बताती है कि फ्यूल हाई टेम्परेचर में और प्रेशर में कितना स्टेबल है। अब प्रीमियम फ्यूल डालने से आपको स्मूथ परफॉर्मेंस और बेहतर थ्रोटल रिस्पॉन्स जरूर मिलता है, लेकिन जहां तक इथेनॉल ब्लेंड का सवाल है, XP95 में भी 20% इथेनॉल आता है, बिल्कुल एक रेगुलर पेट्रोल जितना। मतलब प्रीमियम फ्यूल के लिए एक्स्ट्रा पे करने के बाद इथेनॉल का कंटेंट कम नहीं होता। अगर आप बिल्कुल इथेनॉल फ्री वाला फ्यूल चाहते हैं, तो मार्केट में फिलहाल सिर्फ 100 ऑक्टेन वाला फ्यूल जिसमें इथेनॉल का परसेंटेज 0 होता है। और 100 ऑक्टेन वाले फ्यूल को रेगुलरली अपने बाइक में डलवाने से पहले दो चीजें जानना बहुत जरूरी है। इसकी प्राइस 160 पर लीटर के आसपास, जो नॉर्मल पेट्रोल से काफी ज्यादा है, और दूसरा ये इजीली अवेलेबल नहीं मिलता। XP 100 पावर 100 स्पीड 100 जैसी 100 ऑक्टेन फ्यूल सिर्फ मेजर सिटीज के सिलेक्टेड आउटलेट में मिलता है। तो एक व्हीकल ओनर के लिए सही डिसीजन क्या होना चाहिए? अगर आपकी बाइक कोई हाई परफॉर्मेंस सुपर बाइक नहीं है या हाई कंप्रेशन इंजन के साथ नहीं आती है, तो XP 100 अपने बाइक में यूज करना एक अननेसेसरी एक्सपेंस है। लेकिन अगर आप इथेनॉल से बचने की XP 100 डलवा रहे हैं, तो दैट कैन मेक अ सेंस। स्टैंडर्ड इंजन जिनकी कंप्रेशन रेशियो उतनी नहीं होती है, तो ये हायर ऑक्टेन फ्यूल्स को बाइक सही से यूटिलाइज नहीं कर सकते। और अगर आप अब तक इथेनॉल से बचने के लिए XP95 डाल रहे थे, तो आपके पास सही इन्फॉर्मेशन। अगली बार फ्यूल चूज करते वक्त अपने बाइक के इंजन की रिक्वायरमेंट समझिए और तभी डिसीजन लीजिए। आप अपनी बाइक में रेगुलर पेट्रोल प्रेफर करते हैं या प्रीमियम? मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। आप अपना ध्यान रखिए, मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में।